नमस्कार मित्रों, नेटवर्क की तकनीकी खराबी की वजह से हम आपको लाइव छूट चुके थे। तो मैं बात कर रहा था अपने गांव जानू की। तो जानू गांव में हमारे यहाँ ये डिफेंस रोड है, उससे कोई 5 किलोमीटर दूर है। तो यहाँ आज भी प्रतंत्रवाद में जीने का मतलब यह है कि आज हम भी रोड की सुविधा, जो मेन सुविधा होती है किसी भी गांव के लिए या किसी भी मोहल्ले के लिए, समाज के लिए, वो होती है सड़क। आज के युग में, तो आज के युग में हम इस सड़क से भी टूटे हुए हैं। तो ना यहाँ इस गांव में मिडिल स्कूल से ऊपर कोई स्कूल है। ये गांव इस पूरे ब्लॉक में से बहुत बड़ा गांव है। पर ये बात करें तो ये किसकी वजह से हुआ? ये लोगों की वजह से हुआ या लीडरों की वजह से हुआ? तो बात आती है कि लीडरों की वजह से। लोगों की यहाँ कोई भी कताई भी नहीं बरती उन्होंने, वो बिल्कुल स्थिर रहे, कहीं भी जाने से, लीडरों के आगे जाने से डरे नहीं, पर लीडर उनको बच्चे समझकर कतराते रहे। ये बात करें वर्तमान में जितने भी हमारे जो एमएलए एमपी हैं, वो कभी भी वोट लेने के लिए सिर्फ यहाँ आते हैं, उसके बाद दोबारा कभी नहीं आते। तो आज मैं इतना बताना चाहता हूँ कि आज हम यहाँ, ये हमारा जो रास्ता है गांव तक पहुँचने के लिए, तो ये रास्ता बड़ा कठिन है, एक पगडंडी जिसको बोलते हैं। तो 5 किलोमीटर का रास्ता ये गवर्नमेंट अभी तक नहीं बना पाई है। तो इसका कारण ये इनके लीडर, इनके चमचे ये ही हैं, और कोई नहीं है। यहाँ के लोग जो हैं बड़े भोले वाले हैं, ये काम करते हैं, अच्छी बात है। पर यहाँ से बहुत सारे एम्प्लॉय भी हैं, उनको पैदल स्कूलों में जाना पड़ता है। 5-5 किलोमीटर, 10-10 किलोमीटर यहाँ स्कूलों में जाना पड़ता है। तो हमने इसके माध्यम से ये वीडियो जो हम लाइव शो कर रहे हैं, तो इसका मेन यही है कि हम अपनी बात जो है ऊपर, हमारे जो लीडर बनाए हुए हैं एमएलए एमपी और ये जो हमारे प्रधानमंत्री तक, हमने प्रधानमंत्री तक को भी ये हमने लेटर भेजे हुए। तो मैं ये हवा में बातें नहीं कर रहा हूँ, हमारे पास ये सारे प्रूफ हैं। हम लगातार 10-15 सालों से हम अपने गांव के लिए सारा ये रोड की सुविधा के लिए, स्कूल की सुविधा के लिए, और बात करें तो हमारे गांव में ना तो पानी है, पीने की पाइप अभी तक नहीं लगी हुई है, हॉस्पिटल भी नहीं है। हॉस्पिटल की जाने के लिए हमें यहाँ साथ में एक शीतल नगर गांव है, वहाँ जाना पड़ता है। तो यहाँ मतलब कोई भी डेवलपमेंट नहीं हुई है। तो हमने इस वीडियो माध्यम से ये बताना चाहते हैं आपको कि यहाँ कुछ ये जो हमारे लीडर लोग हैं, इनके कान पर भी थोड़ी सी जूं रहेंगे, और अगर नहीं भी रहेंगे तो हम अपना काम करने में हम खुद सक्षम हैं, हम अपना काम करते रहेंगे। तो आज मैं आपको थोड़ी सी वीडियो दिखाऊंगा जो हमने आज यहाँ काम किया हुआ है। हमने ये रास्ता, इतना पगडंडी थी, इस रास्ते को हमने बहुत अच्छे तरीके से हमने बनाया हुआ है यहाँ। तो आपको मैं यहाँ बता रहा हूँ, ये जो रास्ता है बहुत ख़तरनाक रास्ता है। यहाँ आज हम सुबह से लगे हुए हैं, मेरे कुछ भाई लोग भी आए हुए हैं यहाँ। तो ये रास्ता हमने बड़े अच्छे तरीके से, जितना जेसीबी ये काम नहीं करती उतना हम सुबह से लगे हुए हैं यहाँ, तो वही सारा काम कर रहे हैं। तो आज हम इस पथ का थोड़ा सा ये हमने आपको ये चित्र कुछ दिखा रहे हैं। देखिए, बहुत इतने तक हमने ये सुबह से हमने ये बना दिया है, और ये हमारा मेन टारगेट है कि हम अपने गांव तक। और बात करते हैं कि ये एक नाला है, ये बरसात में एक बड़े ही दरिया का रूप लेकर यहाँ आती है। तो यहाँ कई बार जान माल का भी नुकसान हो गया है। तो यहाँ लोग काफ़ी परेशानियों का सामना कर रहे हैं। यहाँ ना तो इस नाले के ऊपर कोई पुल बना सकी अभी तक हमारी गवर्नमेंट। ये रास्ता तो हम थोड़ा छोटा मोटा बना सकते हैं, पर इस यहाँ पुल ना होने की वजह से हमें बड़ी बार परेशानी आती है। ये नदी जो है बरसात में बहुत ज़्यादा उफनती है, और यहाँ से ये रास्ता कच्चा पक्का ऊपर तक ये पहाड़ियों से गुजरते हुए ये हमारा, ये मैं आपको दर्शन करा दूँ अपने गांव के। तो ये हमारा गांव है जानू। तो ये भी देखो कितना पहाड़ी इलाका है, यहाँ से कितना ये रिस्की काम है। तो यहाँ ये हमारा गांव जानू। तो कृपया करके इस वीडियो को शो करें, शेयर करें, और थोड़ा सा कुछ हमारे यहाँ अगर कोई प्रोग्रेस, डेवलपमेंट हो सके तो इन लीडरों को करवानी भी चाहिए।
हम जहाँ तक होगा हम खुद इस गांव के लिए लगे हैं तो वो लगे ही रहेंगे, इसमें कोई शक नहीं है। मेहनत कर कर खाते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। विकास के नाम पे अब ये जो लीडर लोग यहाँ सिर्फ वोट लेने के लिए आते हैं और वोट लेके चले जाते हैं। अब ये काम नहीं चलने वाला है इनका, ये काम अब ख़त्म हो रहा है इनका। अब यहाँ लोग काफ़ी समझदार हो गए हैं, देखते हैं अब क्या होता है इस बार इलेक्शनों में। तो ये हमारा रास्ते की आज हमने आपको वीडियो बताई। तो भाइयों सबको नमस्कार, जय श्री राम। आज हमने ये गुरु गोविंद सिंह का जो पूरा परिवार आज शहीद हो गया था अपने देश और धर्म के लिए, उस शहीदी परिवार को हम नमन करते हैं और उनसे प्रेरणा लेकर हम भी अपने गांव समाज के लिए कुछ प्रेरणादायी काम करते रहें। तो आज हमने ये पहली बार काम नहीं किया है, ये हम पहले भी करते हैं और करते रहेंगे। जय श्री राम, जय भारत, नमस्कार।